मोहनजोदड़ो की जब से खुदाई करके शहर को नमूदार किया गया, उस वक्त से अब तक पूरी दुनिया के माहिरीन इस फिक्र में हैं कि शहर के आसारों को बचाया किस तरह जाए। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से आलमी विरसा करार दिए जाने के बाद से इस ज़मन में कोशिशें और तेज हो गईं, लेकिन कमरों में जमा होने वाले बारिश के पानी और आसारों की बुनियादों में जज्ब होने का मसला हल नहीं हुआ। मोहनजोदड़ो के आसारों को जिन खतरात का सामना रहा है, उनमें से एक मोहनजोदड़ो के आसारों में जमा होने वाला बारिश का पानी और उसकी निकासी था। आपको ये जानकर हैरत होगी कि मोहनजोदड़ो के आसारों से बारिश के पानी की निकासी के लिए 5000 साल पुराने ड्रेनेज सिस्टम को दोबारा फ़आल बना दिया गया है। गलियों, घरों, इमारतों से बारिश का पानी अब भी इन्हीं ढकी हुई हजारों साल पुरानी नालों से गुजरकर जाता है। इन नालियों की सफाई करके काबिले इस्तेमाल बनाया गया है। ये एक नई तारीख बनी है। किसी के बस में नहीं है कि यहाँ के रिहायशियों को वापस लाया जा सके, लेकिन हाँ, इनके निशानात को महफूज करके उनसे सबक हासिल किया जा सकता है। लेकिन मसला ये था कि बारिश के पानी को कमरों से नालियों तक कैसे पहुँचाया जाए। माहिरीन ने इसके कई हल बताए, लेकिन इसका सदेबाब नहीं हुआ। 1922 से लेकर अब तक मोहनजोदड़ो के आसार बारिशों को बर्दाश्त करते आए हैं। इससे आसारों को नुकसान भी हुआ, लेकिन इसका हल अब एक मकामी नुस्खे के जरिए तलाश कर लिया गया है। महकमा सयाहत और सकाफत की कोशिशों से घरों और कमरों के अंदर कच्ची ईंटों से फर्शबंदी की गई। ये तजुर्बा नया था, लेकिन इतना कामयाब हुआ कि अब बारिश का पानी कमरों में नहीं ठहरता और वहाँ जज्ब होने के बजाय कमरों से बाहर निकलकर 5000 साल कबल बनी नालियों तक पहुँचता है और बारिश के पानी की निकासी हो जाती है। इस इक़दाम की आलमी माहिरीन ने भी तारीफ की। इस काम के लिए मोहनजोदड़ो को मुख्तलिफ ब्लॉक्स में तकसीम किया गया। अभी तक 4 ब्लॉक्स में कच्ची ईंटों से फर्शबंदी का ये काम मुकम्मल हो चुका है। इसमें 7 लाख कच्ची और 40,000 पक्की ईंटें इस्तेमाल की गई हैं। इससे कबल इन कमरों में फकत मिट्टी मौजूद होती थी, जिस पर बारिश बरसने से वो मिट्टी कीचड़ में तब्दील हो जाती थी और पानी आसारों की बुनियादों में जज्ब होकर नुकसान पहुंचाता था। लेकिन अब इस मकामी टेक्निक के जरिए इस अमल को रोक लिया गया है। मोहनजोदड़ो से प्यार करने वालों के लिए अच्छी खबर है कि 5000 साल कदीम आसार बहुत बड़े नुकसान से अब बच गए हैं। महकमे का मंसूबा है कि मोहनजोदड़ो के तमाम आसारों को इसी तरह बारिश से होने वाले नुकसान से कदरे महफूज बनाया जाएगा। सिर्फ यही नहीं, सयाहों की सहूलत के लिए मोहनजोदड़ो में कायम रेस्ट हाउस और म्यूजियम की तज़ीनो आराइश करके वहां मुसलसल बिजली पहुंचाने के लिए सोलर सिस्टम भी नस्ब कर लिया गया है। अब यहां होने वाली लोड शेडिंग से निजात मिल गई है, जिससे बिला तातुल बिजली की फराहमी यकीनी हो गई है। ये हमारी नस्लों का फर्ज है कि इस आलमी विरसे की हिफाजत करके आइंदा नस्लों तक मुंतकिल किया जाए। काबिले तहसीन है हर वो इक़दाम जो इस तहफ़्फ़ुज़ के लिए उठाया जाए।
क्योंकि गुजरे हुए हजारों साल वापस नहीं आ सकते, लेकिन ये अमानत आने वाले जमानों को सुपुर्द करनी है।